हेलो फ्रेंड्स, नेशनल पीसी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रसन्नजीत और आज जो नया ब्रांड का हम लोग इंट्रोड्यूस करेंगे वो है रैपो। इस रैपो का बहुत सारे एक्सेसरीज है जो बहुत ही हाई क्वालिटी प्रोडक्ट है। अभी रैपो का एक K2600 एक वायरलेस टच कीबोर्ड है। चलिए इस कीबोर्ड का भी रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग करते हैं। रैपो K2600 एक वायरलेस टच कीबोर्ड है। इसका फ्रंट साइड में देखिए एक बड़ा सा पिक्चर है जिसमें आप देख सकते हैं इसका राइट साइड में ट्रैक पैड है और ये आपका फुल जो कीबोर्ड है सिर्फ नाम पैड छोड़ के बाकी पूरा कीबोर्ड है इसमें। इसके देखिए यहाँ पे बड़ा करके मेंशन है, इसमें आप टीवी भी यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब है आप पीसी के साथ साथ आपका अगर स्मार्ट टीवी है जिसमें आपका वायरलेस कनेक्टिविटी होता है 2.4 गीगाहर्ट्ज का जो वायरलेस कनेक्टिविटी है उसमें आप यूज़ कर सकते हैं आसानी से। इसके बैक साइड में हमें आप लोग देखते हैं, इसका देखिए एक ब्लैक और व्हाइट, इसका दो वेरिएशन है। इसके साइड में आप देखिए इसके बहुत सारे फीचर्स मेंशन है। जो इंपॉर्टेंट फीचर्स है देखिए विंडोज 10 सपोर्टेड है। इसका मतलब है विंडोज 10 जो पीसी है उसमें आप इस कीबोर्ड को लगाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपका चल जाएगा। कोई ड्राइवर इंस्टॉल करके ड्राइवर डाउनलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके साथ देखिए ये इसका कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है और मल्टीमीडिया के लिए हॉट की है। इसका मल्टीमीडिया के लिए कोई डेडिकेटेड की नहीं है। जो आपका फंक्शन बटन है F1, F2, F3, F4 उसमें आपका एक हॉट की दिया गया है। बाकी इसका जो मेम्ब्रेन है ये आपका है एंटीऑक्सीडेंट है, तो ये आपका मॉइस्चर के टाइम में भी कुछ इशू नहीं होगा। चलिए इस कीबोर्ड का भी हम लोग ओपन करेंगे और इसका जो ट्रैक पैड कैसे यूज़ होता है और ये देखने में एक्चुअल में कैसा है वो अभी हम लोग देखेंगे। अभी रैपो K2600, चलिए इसको अभी सील ओपन करते हैं और ये एक्चुअल देखने में कैसा है, इसके साथ क्या कनेक्टिविटी है सब कुछ एक बार देखते हैं। वाह, बहुत ही कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है। ये आपका एक मैनुअल है, बहुत खूबसूरत सा मैनुअल है। इसमें आप देखिए आपका जो ट्रैक पैड है ये ट्रैक पैड का आप कितने अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इसमें सारे फीचर्स है, ठीक है। आप इसको स्वाइप कर सकते हैं, अब इसको वर्टिकल स्क्रॉलिंग, जो हॉरिजॉन्टल स्क्रॉलिंग, आपका जो जूमिंग फीचर्स है, आपका जो विंडोज़ है विंडोज़ को आपका टॉगल करने के लिए उसका सारे फीचर्स अब इसमें है। तो आप इसमें मैनुअल को आप एक बार अच्छी तरह से देख लेना इस ट्रैक पैड को कैसे यूज़ करना है, उसके बाद आप आसानी से इस ट्रैक पैड को यूज़ कर सकते हैं। ये आपका एक छोटा सा डोंगल आया है जो वायरलेस डोंगल है। इसको आप किसी भी डिवाइस में लगाइए, आपका डेस्कटॉप हो लैपटॉप हो, उसके बाद इस कीबोर्ड का आसानी से यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें आपका जो टीवी का जो इंटरनल वायरलेस है उसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये आपका 2 बैटरी भी इसके साथ आ रहा है और इस जो बैटरी है ये आपका लॉन्ग टाइम यूज़ के लिए भी ठीक है। ये आपका नियर अबाउट 1 साल तक आपका चल जाएगा। देखिए कितना लाइट वेट है, कितना कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है, खूबसूरत सा। यहाँ पे आपका देखिए जो मीडिया की है हॉट की है, ये आपका देखिए प्ले पॉज बटन सब कुछ है। ये आपका पीसी का लॉक का बटन है, ये आपका पावर ऑन का भी बटन है यहाँ से। तो और यहाँ पे आपका ट्रैक पैड है, ये आपका लेफ्ट क्लिक राइट क्लिक आप इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। ये आपके ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है। जैसे आपका जो बैटरी यहाँ पे होगा तो इसका जो पावर है ये आपको बहुत दिन तक चल जाएगा। इसका ओरिएंटेशन देख के आप इसको लगा दीजिए, बिल्कुल आसान है। चलिए इस कीबोर्ड का भी हम लोग ऑन करते हैं और इसका ऑन करके इसको ट्रैक पैड को कैसे यूज़ होता है और इस मल्टीमीडिया की को फंक्शन एक बार देख लेते हैं। इस कीबोर्ड का जो ट्रैक पैड है इसमें आप हर तरह के विंडोज़ फंक्शन यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि नॉर्मली जो ट्रैक पैड में होता है लेफ्ट क्लिक राइट क्लिक वो आप यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप इसमें जूमिंग जूम आउट वो भी यूज़ कर सकते हैं और इसके साथ आप हॉरिजॉन्टल स्क्रॉलिंग वर्टिकल स्क्रॉलिंग हर तरह की ट्रैक पैड का जो भी फैसिलिटी है आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसका जो कीबोर्ड है ये आपका मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। इसका की बहुत ही सॉफ्ट है। इसमें आप किसी भी तरह की आप टाइपिंग करके देख सकते हैं, किसी भी तरह की टाइपिंग आप कर सकते हैं। हर तरह की टाइपिंग इसमें आपको सॉफ्ट होगा, बहुत ही ईजी होगा। रैपो K2600 वायरलेस टच कीबोर्ड, इस कीबोर्ड का बेस्ट डील के लिए नीचे दिए लिंक पे विजिट कीजिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। नया वीडियोस और अपडेट्स के लिए नेशनल पीसी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस प्रोडक्ट के बारे में अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट्स पे जरूर लिखिए।